हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं स्किन केयर, हेयर केयर, हेल्थ केयर, पर्सनालिटी डेवलपमेंट और हीलिंग के बारे में। आप सबका प्यार इस चैनल को मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं ऐसे मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक के बारे में जो कि हर वीडियो के नीचे भर भर के कमेंट के रूप में लिखा जाता है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं खर्राटों की। खर्राटे नींद के सोते समय अगर आपको आए तो आपको परेशानी नहीं होती है, लेकिन पड़ोसी को परेशानी होती है। लेकिन वही खर्राटे जब पड़ोसी ले रहा होता है और आपकी जब नींद खराब हो जाए तो कहीं ना कहीं आपको इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि यार क्या करूं इसके खर्राटों के लिए। खर्राटों के लिए क्या कुछ किया जा सकता है अरोमा थेरेपी में, इसी विषय पे बात करेंगे आज के इस वीडियो के अंदर। लेकिन बने रहे इस वीडियो के अंदर लास्ट तक, जिससे आप कोई भी एक पॉइंट मिस ना कर पाए। मैं दो चीजें इसके अंदर डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, खर्राटे लेना एक कॉमन प्रॉब्लम है जब हमारा एयर पाइप किसी भी तरह से श्रिंक हो जाता है। चाहे उसके अंदर किसी तरह का ब्लॉकेज हो, या आपको साइनस का प्रॉब्लम हो, या आपको प्रॉब्लम हो आपके अस्थमा का। इसके अलावा भी बहुत सारे लोग जब सोते समय थोड़ा सा इस तरह से अपनी गर्दन को मोड़ लेते हैं तो उसकी वजह से जो आपका एयर पाइप होता है वो श्रिंक हो जाता है, और जब आप सांस ले रहे होते हो तो वो आपकी सांस उस श्रिंकन एयर पाइप से आवाज करते हुए निकलती है, जिसे हम स्नोरिंग या खर्राटे कहते हैं। अब ये स्नोरिंग या खर्राटे तब ज्यादा मुसीबत बन जाते हैं जब आप कहीं पर ट्रैवल कर रहे होते हैं और आपकी ट्रेन में आप सोना चाहते हैं और वो खर्राटे पड़ोसियों के आपको परेशान कर रहे होते हैं। मैं बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंट ट्रैवलर हूं क्योंकि मुझे पूरी हिंदुस्तान में कॉन्फ्रेंसेस और क्लासेस के लिए घूमना पड़ता है, और मैंने देखा है कि जब ट्रेन में आप सफर कर रहे होते हो तो आपके पड़ोसियों के बीच में खर्राटों को लेकर के कॉम्पिटिशन चल रहा होता है। यहां से 2 मिनट के लिए आवाज आएगी तो वहां से 5 मिनट के लिए आवाज आती है, यहां से थोड़ी सी कम आवाज आएगी तो वहां से और ज्यादा तेज आवाज आती है, और यही कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में, आपकी नींद में खलल पैदा करता है। और ऐसा आपके घर में भी बहुत बार होता है। नेचुरोपैथी क्या कहता है इन खर्राटों के बारे में? तो नेचुरोपैथी कहता है कि अगर आपको खर्राटों की प्रॉब्लम है तो आपको सबसे पहले अपना जो एयर पाइप है उसको स्ट्रांग बनाने पर काम करना चाहिए। एयर पाइप जितना ज्यादा आपका स्ट्रांग होगा उतना ज्यादा अच्छे से आप खर्राटों को अवॉइड कर पाओगे और आपको खर्राटे आने की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। खर्राटे आने की प्रॉब्लम के पीछे एयर पाइप के बीच में जो आवाज क्रिएट होती है वही सबसे बड़ा रीजन, और वही आवाज आपको सुनाई देती है। सो आपको इसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए क्या करना है, तो एक होम रेमेडी मैं आपको बता देता हूं। होम रेमेडी के लिए आपको 4 चीजों की जरूरत होगी। 4 चीजों में सबसे पहली जो चीज आती है वो आती है पानी। रात को सोते समय आपको इस प्रयोग को करना है। रात को जब आप सोने जा रहे हैं उससे आधा घंटा पहले आप ले लें। खाने और आपके इस ड्रिंक के बीच में आधे घंटे का गैप रखें, और इस ड्रिंक और सोने के बीच में भी आधे घंटे का गैप रखना जरूरी है, ताकि ये काम कर ले और आपको वो प्रॉब्लम रात को उस दिन ना सताए। इसको काम करने के लिए कुछ दिनों का समय लगेगा, क्योंकि आप जिस दिन लेना शुरू करते हो, क्योंकि ये नेचुरल रेमेडी है तो एकदम से आपके ऊपर एलोपैथी की तरह काम नहीं करेगी। लेकिन ये धीरे धीरे जब आप कंटिन्यू करते जाएंगे तो आपकी प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिला देगी। ये आप यकीन मानिए कि जो व्यक्ति खर्राटे लेता है उसके लिए भी एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो जाती है जब आप सुबह उठ के आपको कहते हो उसे कि आप खर्राटे ले रहे थे और मैं नहीं सो पाया या नहीं सो पाई आपकी वजह से। तो ये उसके लिए भी बहुत एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो जाती है, क्योंकि उसे पता नहीं चलता कि वो नींद में खर्राटे ले रहा है। अब ये 4 चीजें कौन सी हैं? पहली जो चीज आती है दोस्तों वो आता है 200 ml पानी। 200 ml पानी आपको कौन सा लेना है, चाहे वो फिल्टर्ड हो या नॉन फिल्टर्ड हो, लेकिन टेम्परेचर उसका नॉर्मल होना चाहिए। टैप वाटर का जो हम टेम्परेचर बोलते हैं, या 25 डिग्री सेल्सियस जो हम टेम्परेचर बोलते हैं, वही होना चाहिए। अगर वो उससे ठंडा होगा तो डेफिनेटली आपको इस रेमेडी को तैयार करने के लिए ज्यादा समय लगेगा। दूसरी जो चीज होती है दोस्तों वो होता है आपका धनिए के बीज, जिसको कोरिएंडर सीड्स हम कहते हैं। कोरिएंडर सीड्स दोस्तों यकीन मानिए कि आयुर्वेद के अंदर एकदम आपके लिए जड़ी बूटी, संजीवनी बूटी के जैसा कहा गया है, क्योंकि कोरिएंडर सीड्स आपको सिर्फ आपके खराटों में ही नहीं बल्कि आपकी कई और भी दूसरी बीमारियों में काम करते हैं। मैं आने वाले वीडियोस में आपको कोरिएंडर सीड्स के बेनिफिट्स के बारे में बताने वाला हूं, जिससे आपको पता चले कि एग्जैक्टली कोरिएंडर सीड्स जो आपके घर में रखे हैं वो ही आपके आधे डॉक्टर का काम आपके लिए कर देते हैं। सो आधा 200 ml पानी लेने के बाद हमने लेना है लगभग 1 टीस्पून, जो नॉर्मल खाना खाने वाला चम्मच होता है वो भर के हमें कोरिएंडर सीड्स का लेना है। तीसरी जो चीज लेनी है दोस्तों, हमें लेनी है हल्दी की गांठ। साबुत हल्दी आपको मिल जाती है मार्केट में, जो हम पूजा के लिए भी यूज करते हैं, पूजा सामग्री में भी हम लोग रखते हैं। पाउडर नहीं लेना है कभी भी हल्दी का, क्योंकि नीचे बहुत सारे कमेंट्स आने वाले कि हम हल्दी पाउडर ले लें क्या, हम ये ले लें क्या, वो ले लें। नहीं, आपको हल्दी की गांठ ही लेनी है, क्योंकि हल्दी की गांठ के अंदर पाउडर बनने से पहले कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो पाउडर बनने के बाद उसमें से डिमिनिश हो जाती हैं।
हल्दी की पूरी गांठ इतना सा लगभग एक टुकड़ा ले लें, लगभग 1 से 1.5 इंच का एक टुकड़ा डाल दें उस पानी के अंदर। और जो चौथी चीज आपको लेनी है दोस्तों, वो लेने हैं आपकी दाना मेथी। इसको कई कई जगह पर मेथी दाना भी कहा जाता है, इंग्लिश में इसे फेनुग्रीक सीड्स कहते हैं। फेनुग्रीक सीड्स भी आपको 1 टीस्पून लेना है। इन चारों चीजों को मिला करके आप अच्छे से उबालिए और उबाल करके इसे आधा हो जाने दीजिए। इतना उबालना है कि जो 200 ml जो आपने पानी लिया है वो 100 ml रह जाए। 100 ml रहने के बाद आप इसे गैस से उतारिए और उतारने के बाद इसे छान लीजिए। छानने के बाद अपनी जीभ के कन्वीनियंस के हिसाब से, उसके हिसाब से टेम्परेचर को सेट हो जाने दीजिए। अगर आपको गरम गरम पीना पसंद है बहुत अच्छी बात है, अगर आप थोड़ा सा उसे ठंडा करके पीना चाहते हैं तो ठंडा करके इसे पिए। इसे आपको रोजाना बनाना है, इसे आप बना करके नहीं रख सकते। लगभग 8-10 साल की एज का बच्चा इसे स्टार्ट कर सकता है और जब तक आप जिंदा रहते हैं तब तक आप इसे ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी भी बीमारी में, चाहे आपको पीसीओडी है, पीसीओएस है, थायराइड है, डायबिटीज है, हाई बीपी है, लो बीपी है, डिप्रेशन है, आप प्रेग्नेंट है, आप किसी भी कंडीशन में हो, आप इस ड्रिंक को आराम से ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस ड्रिंक को लेने के बाद आधे घंटे बाद आपको सो जाना है। कोशिश ये करनी है कि जब आप सो रहे हैं तो आप अपनी बाईं करवट पे सोएं, मतलब आप आपके लेफ्ट हैंड साइड पर सोएं, तो वो ज्यादा आपको काम करेगा इनिशियली। फिर उसके बाद आपको करवट बदलनी है, आप बदल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक और प्रयोग आपको साथ में करना है दोस्तों, वो है अरोमा थेरेपी का प्रयोग। अरोमा थेरेपी के अंदर आपको एक अरोमा ऑयल मिलता है जिसका नाम है जुनिपर बेरी। मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको उसका लिंक भी दे दूंगा। जुनिपर बेरी ऑयल को अरोमा डिफ्यूजर, जो एक सेरेमिक चीनी मिट्टी का जो एक डिफ्यूजर रहता है, उसके अंदर जरूर डालें 10 बूंदें। बाकी हिस्से में उसके पानी भरें और उसे आप जला करके सो जाएं। जब इसकी खुशबू आपके बेडरूम में फैलेगी और आपके नाक के रास्ते से वो अंदर जाएगी, तो ये आपके एयर पाइप को स्ट्रॉन्ग करेगी और आपकी स्नोरिंग की प्रॉब्लम को जल्दी ही आपको सॉल्व कर देगी। अगर आप डिफ्यूजर नहीं जला पा रहे हैं तो जुनिपर बेरी ऑयल को अपने पिलो कवर पर 4-5 ड्रॉप्स डाल दें और उसी पिलो पर आप सो जाएं, तो वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि उससे भी आपकी फ्रेग्रेंस डायरेक्टली आपके नोज के अंदर जा रही है। दोस्तों, ये दोनों प्रयोग आपको डेफिनेटली बहुत उपयोग में आएंगे और बहुत ज्यादा बेनिफिट देंगे आपके खर्राटों को आपको सॉल्व करने में, और आपको खुद को और आपके पड़ोसी को भी एक गहरी और सुकून भरी नींद लेने में मदद करेंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये वीडियो आपके काम कर रहा होगा, और अगर ये काम कर रहा तो इसमें एक थम्स अप देना जरूर याद रखें। और चैनल पे अगर नहीं पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। दोस्तों, आपका प्यार इस चैनल को इसी तरह से मिलता रहेगा, इसी आशा के साथ आपसे आज अलविदा लेता आपका नॉलेज फ्रेंड डॉक्टर मनोज। थैंक यू सो मच, बाय बाय, लव यू ऑल।